होता है। दूध पीने से स्ट्रांग हो जाते हो। सही से बोलो। अच्छे से बोलो, अच्छे से बोलो। दूध पीने से क्या होता है? अभी रो रही थी ना। दूध पीने से क्या होता है बताओ। कैसे ऐसे करके बताओ, ऐसे कैसे खाते बताते हो, ऐसे करके। स्ट्रांग हो जाते हैं। तो आज से दूध पियोगे? हाँ। ये नहीं होता है। दूध पीने से स्ट्रांग हो जाते हो। सही से बोलो। अच्छे से बोलो, अच्छे से बोलो। दूध पीने से क्या होता है? अभी रो रही थी ना। दूध पीने से क्या होता है बताओ। कैसे ऐसे करके बताओ, ऐसे कैसे खाते बताते हो, ऐसे करके। स्ट्रांग हो जाते हैं। तो आज से दूध पियोगे? हाँ। ये नहीं